दोस्तों एनिमल्स के साथ तो हम सभी को हैंग आउट करना काफी पसंद है, लेकिन जबकि वो जानवर हों, जंगली जानवर, तो हमें उनके साथ थोड़ा डरावना फील होता है, या फिर कभी कभी हम उनसे डरते हैं, तो कभी कभी ऐसा होता है कि वो भी हमसे डरते हैं। लेकिन ऑस्ट्रेलिया के एक आइलैंड पर ऐसा बिल्कुल नहीं पाया जाता। वहाँ एक एनिमल है क्वेका, जिसको इंसानों से तो बिल्कुल भी डर नहीं लगता है, ना ही वो इंसानों के होने से अपने आप को खतरे में महसूस करता है, और साथ ही साथ वो लोगों के साथ खेलता है और उसकी स्माइल लोगों को काफी पसंद आती है, और ज्यादातर लोग तो उसी से मिलने के लिए वहां पर जाते हैं, विजिट करते हैं। क्या ये बात आपको पहले से पता थी? अगर नहीं तो वीडियो को लाइक जरूर से करें, कमेंट सेक्शन में भी राय हमें भेजें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।